أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم dear students I hope you are fine जी my dear students last lecture में हम लोग कुछ चीज़ों की discussion कर रहे थे platform component standards के हवाले से उसका design principles हमने देखे थे आज मैं बात करूँगा today I'll discuss about the component as a service provider component as a service provider इसको हमने देखना है before going to proceed further I just need to mention the example of weather station description after description then I will move towards the component as a service provider let's have a look at the weather station description a weather station is a package of software controlled instruments which collects data performs some data processing and transmits this data for further processing right I again repeat weather station ek package hai it is a package of software right controlled package of software controlled instruments yes which collects data then performs some data processing on it and transmits this data for further processing the instruments include instruments mein kya cheeze aati hai ji include air and ground thermometers and anemometer a wind vane a barometer and a rain gauge बैरोमीटर आप जाते हैं जानते हैं कि हवा का दबाव मापने का एक आला है ये कुछ चीज़ें हैं दीज आर द इंस्ट्रूमेंट्स डाटा इज कलेक्टेड पीरियोडिकली अब यहाँ पे देखिए पॉइंट किया गया जी एनेमोमीटर एनेमोमीटर विंड वैन बैरोमीटर रेन गेज व्हाट आर दीज दे आर एप्लीकेशन डोमेन ऑब्जेक्ट्स हार्डवेयर ऑब्जेक्ट्स रिलेटेड टू द इंस्ट्रूमेंट्स ऑफ द सिस्टम राइट सो इस पहले आपको एक चीज बता दी अच्छा एंड सेकेंड थिंग मैंने आपको बताया कि डाटा विल बी कलेक्टेड पीरियोडिकली डाटा इज कलेक्टेड पीरियोडिकली इन डिफरेंट इंटरवल्स ऑफ टाइम व्हेन अ कमांड इज इश्यूड टू ट्रांसमिट द वेदर डाटा जैसे ही कमांड इश्यू होती है टू ट्रांसमिट द वेदर डाटा द वेदर स्टेशन प्रोसेसेस and summarizes the collected data foreign weather station aapko kya karta hai uspe processing karta hai aur results ko summarize karta hai kiske zariye us collected data ke zariye with the help of that particular collected data the summarized data is transmitted to the mapping computer when a request is received ab us base station se usse ek request receive hui hai मैपिंग कंप्यूटर से तो क्या होगा उसको समराइज डाटा ट्रांसफर कर दिया जाएगा भेज दिया जाएगा अब इसमें समराइज डाटा क्या है व्हाट इज द समराइज डाटा दैट इज आई एम अगेन पॉइंटिंग इट टुवर्ड्स एप्लीकेशन डोमेन डाटा समराइज डाटा इज योर एप्लीकेशन डोमेन डाटा एंड ऑल ऑफ दीज आर हार्डवेयर ऑब्जेक्ट्स रिलेटेड टू द इंस्ट्रूमेंट्स ऑफ द सिस्टम दे आर एप्लीकेशन डोमेन ऑब्जेक्ट्स एंड दे आर वर्किंग लाइक एप्लीकेशन डोमेन डाटा they are application domain data and they are application domain objects and weather station application domain basic interface this is the basic interface reflects the interaction identified in the use case model jisme hum interaction jo batate hain so this is the interface this will help you out okay for the summarized data which will be based on your instruments that you are using in the weather station weather station objects classes and interfaces let's have a look at these this is weather station I have some identifiers as well as some functions report weather report status power save these are the functions power save mein main parameter pass karwa raha hu instruments ka remote control commands reconfigure commands restart instruments shutdown instruments these are the functions and much like the same way if
I talk about the weather data entity. I have air temperatures, I have ground temperatures, right? And wind speeds, wind directions, pressures, rainfall, and what are these functions? Collect and summarize regarding these properties. These will be the function. Collect the data for air temperature, ground temperature, wind speeds, wind directions, pressure and rainfall, and summarize regarding air temperatures, ground temperatures, wind speeds, wind directions, pressures and rainfall. Okay, ye inke functions hai. Much like the same way, if I'm going to separate them, I'm going to making the blocks, then it will be your interface, reporting interface, that you can say weather report isme aa jayegi, winds surface int aapka indent aa jayega, wire report aa jayegi isme, status report ws indent aa jayega isme, sri report. इसी तरह अगर मैं बात करूं ग्राउंड थर्मोमीटर की, एनेमोमीटर की और बैरोमीटर की, तो इनके भी अपने अलग अलग फंक्शंस हैं और उनके अपने अपने एट्रीब्यूट्स भी हैं. लेट्स टॉक अबाउट द ऑब्जेक्ट ग्राउंड थर्मोमीटर. जीटी इंडेंट टेम्परेचर इसका फंक्शन है जी. गेट एंड टेस्ट इसका भी, गेट एंड टेस्ट इसका भी, गेट एंड टेस्ट. एनेमोमीटर एज वेल एज बैरोमीटर. Anemometer identification and barometer identification. Its pressure and its height, its wind speed and its direction regarding anemometer. Then its interface with the help of your the remote control. Start instrument, its status, and stop time instrument status. Collect the data about the instrument for the starting time and provide the data after working is finished. That will be the string in form of the string status. ये मैं provide करेगा. अब मैं जी आपको provide, अब मैं बात की तरफ दोबारा वापस आता हूँ. The major thing जो मैंने आपको example क्यों दी थी, अब आपको समझ में आएगा. Component as a service provider. I will talk about the component as a service provider. The component is an independent executable entity. We know that it does not have to be compiled before it is used with other components. Remember, I'm adding some of the things. It does not have to be compiled before it is used with other components. Isko compile karne ki zarurat nahi hai. It does not have to be compiled before it is used with other components. Agar humein isko other components ke sath integrate karna hai, associate karna hai ya use karna hai, there is no need. The component kya hai? It is an independent and executable entity. The services offered by, because I am talking about that component as a service provider, the services offered by a component are made available through an interface, and all component interactions take place through that interface. Remember, yaad rakhiyega, jo services component ne aapki offer karni hai, that are made available through an interface. वो हमेशा एक interface के through ही होंगी. Much like the same way, देखें दोबारा मैं वापस आ रहा हूँ. ये weather station. Weather station आपका क्या था? Application domain basic interface था. इसीलिए मैंने आपको example quote करवाई है, क्योंकि component as a service provider में इसको quote करना जरूरी था. ठीक है? So interactions आपकी क्या होंगी? Interaction will be take place through the use of interface, right? The component interface is expressed in terms of parameterized operations and its internal state is never exposed. Remember, iski internal state exposed nahi hogi. Jo component ka interface hai, isko hum parameterized operations ke taur pe isko hum code karenge. Jaise ki maine aapko yahan objects and classes aur iske interfaces ke bare mein bataya hai ek weather station ki example mein. To hum iske parameters leke inke functions bayan karenge. Jo iske status hai, dekhiye aapne jab separate kiya hua isko, स्टेटस को हम डिस्पोज ऑफ नहीं, स्टेटस को हम एक्सपोज नहीं करते, राइट? सो दैट इज व्हाई हियर आई एम कोटिंग द कंपोनेंट इंटरफेस इज एक्सप्रेस इन टर्म्स ऑफ पैरामीटराइज्ड ऑपरेशंस एंड इट्स इंटरनल स्टेट इज नेवर एक्सपोज्ड. इट्स इंटरनल स्टेट इज नेवर एक्सपोज्ड. It also provides interface, defines the services that are provided by the component to other components. Yes,
services that are provided by the component with the help of interface, and it will also provide you the interface. This interface essentially kya hota hai? Essentially is the component application program interface, API. It will be the component API. It defines the methods that can be called by a user of component. This interface essentially, I repeat, is the component API actually. It defines the methods that can be called by user of the component. The user of the component. Yes, you can look at this example once again. This will be called by the user of the component. Required interface mein kya hai ji? Defines the services. Kaun si services? That specifies what services must be made available for the component to execute as specified. Jo specification aap provide kar rahe hain, jis execution ke liye aap specification provide kar rahe hain, it will define the services for that particular specification jo required hai. ठीक है, जो हमारे पास अवेलेबल है और जो स्पेसिफिकेशन के अकॉर्डिंग है. ठीक है, इट विल डिफाइन दैट पर्टिकुलर सर्विसेज, डिफाइन द सर्विसेज दैट स्पेसिफाइज व्हाट सर्विसेज मस्ट बी मेड अवेलेबल, कौन सी दस्तयाब होंगी फॉर द कंपोनेंट टू एग्जीक्यूट, क्या एग्जीक्यूट एज स्पेसिफाइड, जो कि आपने स्पेसिफाई करवाई. दिस डज नॉट कॉम्प्रोमाइज द इंडिपेंडेंस और डिप्लॉयबिलिटी ऑफ द कंपोनेंट. बट रिमेंबर, यहाँ पे हम किसी भी सूरत में उसकी इंडिपेंडेंसी, क्योंकि हमारे पास ये एक अवेलेबल इंडिपेंडेंट एंटिटी है कंपोनेंट, उसको कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते, कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे. दिस डज नॉट कॉम्प्रोमाइज इंडिपेंडेंस और डिप्लॉयबिलिटी ऑफ द कंपोनेंट बिकॉज द रिक्वायर्ड इंटरफेस डज नॉट डिफाइन हाउ दीज सर्विसेज शुड बी प्रोवाइडेड. यहाँ पे ये नहीं होगा जरूरी हमें डिफाइन करना कि सर्विसेज हम कैसे प्रोवाइड करेंगे, जस्ट स्पेसिफिकेशन होंगी. These will be only the specifications, right? Does not define how these services should be provided. ये नहीं बताया जाएगा कैसे services provide कीजेंगे. Concern क्या होगा? सिर्फ interface relevant जो execution है services की, जो specify करवाई सिर्फ उसका बताना है. That is all. Required interface में आप देख सकते हैं हमारे पास ये component है, ये requires interface and that will Requires interface में क्या है? Defines the services from the components environment that it uses, जो कि वो इस्तेमाल करेगा. ये वो services from the component के environment से that it uses, जो कि उसने इस्तेमाल करनी है. Then अब क्या कह रहा है? Defines the services that are provided by the component. यहाँ से उसने require की, यहाँ से output पे क्या दे रहा है? Provide कर रहा है. Defines the services that are provided by the component to the other components. इस तरह ball and socket that can fit together. So ye provides interface hai, ye requires interface hai. This is the component. The services, I again repeat, the services from the component environment that it uses, jo ke istemal karega, and the services that are provided by the component to the other components. Ye iska interface aa jayenge. An example interface model of a data collector component, example di hui hai. ये सेंसर मैनेजमेंट है और ये सेंसर डेटा है. लेट्स से ये डेटा कलेक्टर है जी. इसका डेटा कलेक्टर आई एम टेकिंग एज अ कंपोनेंट. ऐड सेंसर, रिमूव सेंसर, स्टार्ट सेंसर, स्टॉप सेंसर, टेस्ट सेंसर, इनिशियलाइज, रिपोर्ट एंड लिस्ट ऑल. दीज आर द प्रोवाइडेड इंटरफेस बाय द कंपोनेंट, दिस कंपोनेंट. एनी इसने अपनी रिक्वायर की, अपनी मैनेजमेंट रिक्वायर की, डाटा में रिक्वायर किया इसने, इस कंपोनेंट ने, और ये इसकी प्रोवाइड्स द इंटरफेस, ये प्रोवाइड कर रहा है. Add sensor, remove sensor, start sensor, stop sensor, test sensor, initialize, report and list all. So this is the interface model of data collector example. I'm quoting this one. This is the component interface. Usually, component forms and its stages. Let's talk about the component forms and its stages. Component goes through different stages. जी कौन कौन सी stages से गुजरता है जी? Development, packaging, distribution, deployment and the last one is execution. Develop होगा, packaging होगी, then उसकी distribution होगी,
देन डिप्लॉयमेंट होगी, देन एग्जीक्यूशन होगी। डिस्ट्रीब्यूशन के टाइम पे इसकी एसोसिएशन भी आ जाती है, क्या उसकी एसोसिएशन दूसरे कंपोनेंट्स या मॉड्यूल के साथ करनी है या नहीं करनी। डिप्लॉयमेंट है, देन एग्जीक्यूशन। अक्रॉस दीज स्टेजेस कंपोनेंट्स आर रिप्रेजेंटेड इन डिफरेंट फॉर्म्स। इन स्टेजेस से गुजरते हुए, इनको पास करते हुए कंपोनेंट्स आपके रिप्रेजेंट किए जाते हैं डिफरेंट फॉर्म्स में ड्यूरिंग डेवलपमेंट, डिजाइन और स्पेसिफिकेशन लैंग्वेज। जिस तरह आप UML यूज करते हैं, रैशनल रोज है आपकी, ठीक है, डिफरेंट आपकी है विजुअल। तो सोर्स कोड, कॉन्फ़िगरेशन फाइल्स, क्लास फाइल्स, .h, .c आपके हेडर फाइल्स होती हैं, .c जावा फाइल्स, ठीक है, यहाँ पे आपकी इनका क्राइटेरिया आएगा। व्हेन पैकेजिंग, अब पैकेजिंग की बात करें तो इन अ कंप्रेस्ड फाइल पैकेज हम करते बनाते हैं, जिप फाइल बनाते हैं कंप्रेस करते हुए। तो एग्जीक्यूशन की बात करते हैं तो ब्लॉक्स बनाते हैं, ब्लॉक्स ऑफ कोड एंड डाटा जब हम कंबाइन करते हैं, या फिर एग्जाम्पल इसकी आ जाएंगी। जी सोर्स मैंने उठाया जी, कौन सी बुक से जी, मैंने प्रिंसिपल्स एंड प्रैक्टिस सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की यहाँ से मैंने उठाया जी। डेवलपमेंट, पैकेजिंग, डिस्ट्रीब्यूशन, डिप्लॉयमेंट एंड एग्जीक्यूशन। अब इनमें आप देखें, पैकेज में स्पेसिफिकेशन, इंटरफेस, इम्प्लीमेंटेशन, उसका मेटा डाटा आ रहा है। जबकि जब ये काम कंप्लीट होकर पैकेज की आप पैकेज आपको क्या दे रहा है, इंस्टॉल्ड फाइल्स दे रहे हैं, और इंस्टॉल्ड फाइल्स आपकी क्या बना रही है, आपकी एग्जीक्यूटेबल्स बना रही है, ये आपके यहाँ पे एग्जीक्यूटेबल आ रही है एग्जीक्यूशन प्रोसेस के साथ, उसको पैरेलल चला रहे हैं। डिप्लॉयमेंट में क्या होगी, आपकी फाइल इंस्टॉल होगी और ये एग्जीक्यूटेबल होगी। ये आपकी क्या है जी, डेवलपमेंट में और पैकेजिंग में ये चीज़ें आ रही हैं, स्पेशली पैकेजेस में स्पेसिफिकेशन, इंटरफेस, इम्प्लीमेंटेशन और मेटा डेटा। देन आपकी इंस्टॉल्ड फाइल्स, देन एग्जीक्यूशन में आपकी एग्जीक्यूटेबल आ रही है। ठीक है, ये स्टेजेस से गुजरना पड़ता है और ये यूजली काम हम ऐसे तो करवाते हैं जी। कंपोनेंट फॉर्म्स की कैरेक्टराइजेशन भी आपको बताता हूँ जी मैं, जिसमें आपके स्पेसिफिकेशन, इंटरफेस, स्कोप, ये आपको थोड़ा सा मैं डिस्कस करूँगा इंटरफेस और स्पेसिफिकेशन के हवाले से। ये फिगर जी मेरे सामने एक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फिगर, वी नीड टू अंडरस्टैंड दिस फिगर। जब हमें फिगर अंडरस्टैंड हो जाएगी तो हमें इसके कंपोनेंट फॉर्म की कैरेक्टराइजेशन का पता चल जाएगा। अभी हम बात कर रहा था कंपोनेंट पैकेज की, उसके मेटा डाटा की और कंपोनेंट स्पेसिफिकेशन की। आप देखें कि मेरे पास कंपोनेंट पैकेज में सबसे पहले बंडल्स इंफॉर्मेशन आती है अबाउट द कंपोनेंट, कंपोनेंट की इंटरफेस जो मेरे पास है इंफॉर्मेशन यहाँ पे मौजूद है। ठीक है, मैं मूव कर रहा हूँ, इंक्लूड कर रहा हूँ आपके कंपोनेंट इंप्लीमेंटेशन को कंपोनेंट मेटा डाटा के साथ एसोसिएट करने जा रहा हूँ। कंपोनेंट मेटा डाटा में क्या होगा, इट विल डिस्क्राइब द इंफॉर्मेशन अबाउट द कंपोनेंट, यहाँ पे इंफॉर्मेशन होगी कंपोनेंट की, इस पे के पास भी होगी, और इसके पास क्या होगी जी कंपोनेंट इंप्लीमेंटेशन में, इंप्लीमेंटेशन ऑफ द स्पेसिफिकेशन, स्पेसिफिकेशन की इंप्लीमेंटेशन होगी, और ये कंटेन कर रहा होगा इसका इंटरफेस, और कंपोनेंट स्पेसिफिकेशन आपकी इंक्लूड करेगी कंपोनेंट इंटरफेस के लिए फाइल्स, जो कि उसकी एक्सटर्नल इंटरेक्शन के लिए बहुत जरूरी होंगी। वो किसके थ्रू आएंगी, दिस विल बी विद द हेल्प ऑफ दीज टू इंक्लूड्स, कंपोनेंट इंप्लीमेंटेशन एंड कंपोनेंट मेटा डेटा। ठीक है, जब मैं इसको इंक्लूड करूंगा तो फिर मुझे कंपोनेंट स्पेसिफिकेशन मिलेगी, कंपोनेंट स्पेसिफिकेशन मिलेगी तो कंपोनेंट इंप्लीमेंटेशन तब आएगी जब मेरे पास इसका इंटरफेस आ जाएगा। दैट इज व्हाई आई एम सेइंग दैट कंपोनेंट इंप्लीमेंटेशन हैज कंपोनेंट इंटरफेस एंड इट आल्सो हैज द कंपोनेंट इंटरफेस रिगार्डिंग द इंटरेक्शन ऑफ द सेकंड साइड। दिस विल बी द इंस्टेंस ऑफ द इंप्लीमेंटेशन इन अ डिवाइस, ये डिवाइस की बात कर रहे हैं। यहाँ पे इंस्टांस आपका क्या है, रिगार्डिंग द इंस्टांस ऑफ द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ अ डिवाइस, ये आपका इंटरफेस है। ठीक है, जो कि इंक्लूड कर रहा है आपकी स्पेसिफिकेशन। तो स्पेसिफिकेशन क्या है, स्पेसिफिकेशन जनरली डिस्क्राइब्स द प्रॉपर्टीज टू बी रियलाइज्ड, यहाँ पे रियलाइजेशन कॉन्ट्रैक्ट है उस मॉड्यूल से रिलेटेड। इंटरफेस क्या है, डिस्क्राइब्स हाउ कंपोनेंट्स इंटरैक्ट। इंटरफेस डेफिनेटली आपको बता रहा होता है कि डेफिनेटली मैंने पीछे भी देखा था, ये आपकी इंटरेक्शन है, इससे पता चलती है आपकी कंपोनेंट्स की इंटरेक्शन कैसी होगी। यूजेज कॉन्ट्रैक्ट, यूजेज का डेफिनेटली इंटरफेस पे यूजर रह जाएगा। स्कोप इज ऑल्सो डिफरेंट है दोनों का, स्पेसिफिकेशन इंटरफेस में, स्पेसिफिकेशन इज अबाउट द कंपोनेंट एज ए होल, जबकि इंटरफेस क्या है, माइट बी अबाउट अ पार्ट ऑफ कंपोनेंट। स्पेसिफिकेशन आपके पूरे कंपोनेंट को लेके चल रही होती है, जबकि इंटरफेस आपका सिर्फ एक कंपोनेंट के पार्ट को बताता है, क्योंकि जिस पार्ट से आपने इंटरेक्ट करना है सिर्फ वहीं पर इंटरेक्शन होगी, अदरवाइज सारी चीज़ों को डिस्कस नहीं करता। स्पेसिफिकेशन में आपका जो है एज ए होल हम
सारे पार्ट को लेते हैं। तो ये कुछ करेक्टराइजेशन है जी कंपोनेंट की करेक्टराइजेशन। कंपोनेंट मॉडल को भी मैं डिस्कस करना चाहता हूँ। कंपोनेंट मॉडल क्या है जी? अ कंपोनेंट मॉडल इज अ डेफिनेशन ऑफ स्टैंडर्ड्स। रिमेंबर एक कंपोनेंट मॉडल क्या है? इट इज अ डेफिनेशन ऑफ स्टैंडर्ड्स फॉर कंपोनेंट इम्प्लीमेंटेशन डॉक्यूमेंटेशन एंड डिप्लॉयमेंट। तीन चीजें बयान कर रहा हूँ जी। देयर आर थ्री इंपॉर्टेंट थिंग्स दैट वी नीड टू अंडरस्टैंड ए कंपोनेंट मॉडल में। कंपोनेंट मॉडल में तीन चीजों की बड़ी अहमियत है। तीन स्टैंडर्ड्स कौन कौन से जी? कंपोनेंट इम्प्लीमेंटेशन, डॉक्यूमेंटेशन एंड डिप्लॉयमेंट। जब हम अच्छी तरीके से इनको स्टैंडर्ड्स बताते हैं तो इट मीन्स ये कंपोनेंट मॉडल हमें तैयार कर रहे हैं। एग्जाम्पल्स ऑफ कंपोनेंट मॉडल जो बड़े मशहूर है, मैं आपको बताया था ईजेबी है, कॉम्प्लेक्स मॉडल है और कॉर्बा है। एंटरप्राइज जावा बीन जिसमें आते हैं ईजेबी, कॉम्प्लेक्स में आपके डॉट नेट मॉडल आ जाएगा, कॉर्बा में आपको जो मैंने डिस्कस किया था आपको कॉम्पोनेंट मॉडल। तो ये तीन आपके जो है इंपॉर्टेंट हैं। एग्जाम्पल बताइए द कॉम्पोनेंट मॉडल्स क्या करते हैं? ये स्पेसिफाइज हाउ इंटरफेसेस शुड बी डिफाइंड, कैसे इंटरफेस आपके डिफाइन होंगे, एंड द एलिमेंट्स दैट शुड बी इंक्लूडेड इन एन इंटरफेस डेफिनेशन। और एलिमेंट्स जो आपके इंटरफेस डेफिनेशन के अंदर आएंगे वो कौन कौन से होने चाहिए और कैसे इंटरफेस को मैं डिफाइन करूंगा और कौन कौन से एलिमेंट्स में इंक्लूड करूंगा, ये आपके कंपोनेंट मॉडल में चीजें होंगी लाजमी। ठीक है जी। और है क्या चीज? अ डेफिनेशन ऑफ स्टैंडर्ड्स। कौन से स्टैंडर्ड्स? फॉर कंपोनेंट इंप्लीमेंटेशन, उसकी डॉक्यूमेंटेशन एंड डिप्लॉयमेंट। ठीक है जी। बेसिक एलिमेंट्स ऑफ कंपोनेंट मॉडल के कौन कौन से? पिछली चीजों को दोबारा मैं लेके आऊंगा। इंटरफेसेस, यूजेज इंफॉर्मेशन, डिप्लॉयमेंट एंड यूज, और इन सारों के एसोसिएशन कंपोनेंट मॉडल है पूरा। कंपोनेंट मॉडल किन चीजों पे मुश्तमिल है? इंटरफेसेस, यूजेज इंफॉर्मेशन, डिप्लॉयमेंट एंड यूज पे। इंटरफेसेस में क्या आ रहा है? स्पेसिफिक इंटरफेसेस, इंटरफेस की डेफिनेशन, उसकी कंपोजिशन आ रही है। यूजेज इंफॉर्मेशन में क्या आ रही है? नेमिंग कन्वेंशंस, मेटा डेटा जो हमने ऊपर लिया था और उसकी कस्टमाइजेशन उसी डेटा की। डिप्लॉयमेंट में पूरा पैकेज आ जाएगा। डिप्लॉयमेंट में उसकी डॉक्यूमेंटेशन भी आ जाएगी और उसकी एवोल्यूशन भी आ जाएगी। एवोल्यूशन भी स्लैश उसको एवोल्यूशन भी मैं आगे उसके साथ रिकॉर्ड करूंगा, उसकी सपोर्ट भी करूंगा। तो डिप्लॉयमेंट एंड यूज में आ जाएगा और ये तीनों मिलकर क्या बनाएंगे? दिस विल बी योर कंपोनेंट मॉडल। सो माय डियर स्टूडेंट्स, इस लेक्चर को मैं यहाँ तक ही रखता हूँ। ठीक है जी। तो जिस किसी को कोई चीज़ ना समझ आए वो मुझसे पूछ लीजिएगा, रिकॉर्डिंग में भेज भी दूंगा, दोबारा वहाँ रख भी दूंगा। तो आपने इसको अच्छी तरह से अंडरस्टैंड करना है, समझना है। जिसको किसी बात की नहीं समझ आएगी वो मुझसे डिस्कस करे। ठीक है जी। ओके सर जी, लाजमी देखें इसको, ठीक है, और मुझसे डिस्कस करें। थैंक यू वेरी मच। ठीक है सर, लव यू।